बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब देखें कि मुसन्निफ़ ने ये जो गुफ्तगू की है तो लेअन्ना कुल्ला तस्दीकिन लाबुद्दा फ़ीहि मिन तसव्वुरिल महकूमि अलैहि इम्मा बिज़ातिही औ बिअम्रिन सादिकिन अलैहि ये और वल हुक्मे लिम्तिनाइल हुक्मे वल हुक्मे लिम्तिनाइल हुक्मे इस ये जो शारे गुफ्तगू कर रहा है इस गुफ्तगू के बारे में बात कर रहा है कि इसके अंदर दो फ़ायदों की तरफ दो फ़ायदों पर तंबीह है। ठीक है, माना करें। और इस कलाम में तंबीह की मुसन्निफ ने दो फ़ायदों पर غیر منصرف ہے اشیاء لا نعرف حقائقها كما نحكم على واجب الوجود بالعلم بالقدرة وعلى شبح نراه من بعيد بأنه شاغل للحيز المعين فلو كان الحكم مستدعيا لتصور المحكوم عليه بكون حقيقة لم يصح منا أمثال هذه الأحكام بس پہلا جو فائدہ ہے اس کی طرف توجہ کریں۔ یہ جو پہلا فائدہ ہے مستفاد ہے ان الفاظ سے لِأَنَّ كُلَّ تَصْدِيقٍ لَا بُدَّ فِيهِ مِن تَصَوُّرِ الْمَحْكُومِ عَلَيْهِ اِمَّا بِذَاتِهِ اَوْ بِأَمْرٍ صَادِقٍ عَلَيْهِ اِمَّا بِذَاتِهِ اَوْ بِأَمْرٍ صَادِقٍ عَلَيْهِ یہاں سے فائدہ کیا ہے؟ مصنف نے یہ جو تعمیم کی ہے اِمَّا بِذَاتِهِ اَوْ بِأَمْرٍ صَادِقٍ عَلَيْهِ اس تعمیم میں اشارہ ہے اس بات کی طرف کہ جو حکم ہے وہ محکوم علیہ کے تصور کا مستدعی اور متقاضی تو ہے لیکن اس کی کنہ حقیقت کے تصور کا متقاضی نہیں ہے کہ بھئی یہ تصور حکم تب حاصل ہوگا جب محکوم علیہ بذاتہ و بکنہہ جو نا متصور ہوگا نہیں یہ لازم نہیں ہے تو مصنف نے اما بذاتہ او بامر صادق علیہ اس سے اس بات پر تنبیہ کی کہ محکوم علیہ کا تصور ضروری ہے لیکن تصور بوجہ ما کافی ہے تصور بوجہ ما کافی ہے اب آگے وہ بکنہ حقیقت ہی ہو یہ بھی ہو سکتا ہے اور بامر صادق علیہ ہو یہ بھی ہو سکتا ہے بات سمجھے نہیں سمجھے بات کو تو یہ پہلا فائدہ یہ ہے کہ حکم محکوم علیہ کے تصور کا متقاضی ہے لیکن اس کے تصور بکنہ حقیقت ہی کا متقاضی نہیں ہے بے وجہ ما کافی ہے بات آپ سمجھیں مانا کریں ان میں سے ایک یہ ہے کہ تصدیق کا تقاضا کرنا محکوم علیہ کے تصور کا اس کے معنی یہ نہیں کہ وہ تقاضا کرتا ہے محکوم علیہ کے تصور کا اس کی حقیقت کے کنہ کا حتیٰ کہ اگر نہ متصور ہو شے کی حقیقت البتہ ممتنع ہو اس پر حکم یہ تقاضا نہیں کرتا۔ ٹھیک ہے، پھر کیا تقاضا کرتا ہے؟ بلکہ مراد یہ ہے کہ تقاضا کرتا ہے اس کے تصور بوجہ ما کا یا گنہ حقیقت کا یا ساتھ اس امر کے جو صادق ہے اس محکوم علیہ پر۔ تو جو ہے اس پہ مصنف نے کیا کی ہے؟ تنبیہ کی ہے۔ بات سمجھے؟ تو مصنف نے گویا کہ یہ جو تنبیہ کی ہے یہ ایک دعویٰ کی قوت میں ہے۔ دعویٰ کیا ہے؟ کہ ان التصدیق لا یستدعی تصور المحکوم علیہ بکنہ الحقیقت بل یستدعی تصورہ بوجہ ما، اس دعویٰ کی قوت میں ہے۔ تو جو ہے لیکن یہ ذہن میں رکھیں، یہ دعویٰ نظریہ نہیں ہے، بدیہیہ ہے، اس لئے مصنف کو دلیل پیش کرنے کی حاجت نہیں تھی۔ البتہ بدیہی خفی ہے تو شارع اس پہ تنبیہ کر رہا ہے، یہ فَإِنَّا نَحْكُمُ عَلَىٰ أَشْيَاءَ، یہ جو ہے اس پہ تنبیہ ہے۔ وجہ ہے
मुसन्निफ ने तंबीह की इस बात पर कि माकूम अलैह का तसव्वुर ज़रूरी है तस्दीक के लिए, तस्दीक माकूम अलैह के तसव्वुर की मुतकाजी मुस्तदई है, लेकिन ये तकाजा उसके तसव्वुर बेज़ात ही का तसव्वुर बेज़ात ही में मुनहसिर नहीं है, बल्कि ये तसव्वुर बेवजह मा काफ़ी है, आगे बेज़ात ही हो या बे अमर सादिक नाले है हो। ये मुसन्निफ़ ने ये गुफ्तगू की है, लेकिन ये जो दावा है ये दावा नज़रिया नहीं है, बदहिया है, इसलिए मुसन्निफ़ को दलील पेश करने की हाजत नहीं थी, इसलिए मुसन्निफ़ ने दलील पेश नहीं की। लेकिन चूँकि बदहिया खफिया है, इसलिए शायर इस पर तंबीह कर रहा है, फ़ैन नहु वो ये तंबीह है। बात आप समझे नहीं समझे, ठीक है। तंबीह क्या है? तंबीह ये है कि भाई गौर करें, अगर आप कहें कि तस्दीक के लिए ज़रूरी है कि माकूम अलैह का तसव्वुर बेकुन ही हासिल हो, क्या तस्दीक के लिए ज़रूरी है कि माकूम अलैह का तसव्वुर बेकुन ही हासिल हो, अगर आप ये कहें तो गौर करें, अब आप कहते वाजिबुल वजूद आलिमुन, वाजिबुल वजूद कदीरुन, वाजिबुल वजूद हयुन, वाजिबुल वजूद गफूरुन। जी आप ये जो अहकाम लगाते हैं, वाजिबुल वजूद की हकीकत का तसव्वुर तो मुमकिन ही नहीं है, समझो बात को, वाजिबुल वजूद की हकीकत का तसव्वुर हासिल कुजा मुमकिन ही नहीं है। गो हमारे बाज़ उलमाए इमकान की तरफ गए हैं, लेकिन यह कि हमारा मौकिफ़ ये कि वाजिबुल वजूद की हकीकत का तसव्वुर मुमकिन ही नहीं खलाइक के लिए, हमारे बस में ही नहीं। अब बात समझ रहे हो, तो मुमकिन ही नहीं चे जाए कि किसी को हासिल हो, तो फिर बताइए वाजिबुल वजूद गफूरुन इसकी आपको तस्दीक हासिल है नहीं है? तस्दीक तो हासिल है, वाजिबुल वजूद गफ्फार, वाजिबुल वजूद आलीम, वाजिबुल वजूद कदीर, वाजिबुल वजूद हय, समझे बात को, तो हमें तो इसकी तस्दीक हासिल है, लेकिन माकूम अलैह का तसव्वुर बिकुन ही हासिल कुजा मुमकिन ही नहीं। सो मानना पड़ेगा कि तस्दीक के लिए माकूम अलैह का तसव्वुर बिकुन ही ज़रूरी नहीं है, बिकुन हकीकत ज़रूरी नहीं है। बात समझे नहीं? इस तरह आपने दूर से किसी चीज़ को देखा तो आपने कहा भाई ये चीज़ तो पता नहीं कौन सी है, लेकिन यह है कि एक बहुत बड़ी जगह को घेरे हुए है, ठीक है ना, चीज़ तो पता नहीं कौन सी है लेकिन बहुत बड़ी है यार, बहुत बड़ी जगह को घेरे हुए है, आपने हुक्म लगाया ना उस पर, आपको पता ही नहीं वो कौन सी चीज़ है, समझे बात को, आपको ये भी पता नहीं वो कौन सी चीज़ है, वो गाड़ी खड़ी है या वहाँ पर कमरा बना हुआ है, मकान बना हुआ है या क्या चीज़ है। जी आपको दूरी की वजह से इसका अंदाज़ा नहीं हो रहा, लेकिन ये हुक्म लगा रहे हैं कि शागिरुन ले हैयज़िन मुअय्यन, हैयज़ मुअय्यन को क्या है, वो शागिल है, ये आपने हुक्म लगाया है, तो अगर कुन हकीकत का तसव्वुर लाजमी होता ये हुक्म बातिल होता। ये अहकाम दलील हैं कि तस्दीक जो है वो माकूम अलैह के तसव्वुर की मुतकाजी ज़रूर है, लेकिन माकूम अलैह के तसव्वुर बिकुन ही की मुतकाजी नहीं है। बात समझे, ये तंबीह पेश की है शारे ने इस बात पर, ठीक हो गया, क्योंकि हम हुक्म लगाते हैं बहुत सी ऐसी चीज़ों पर जिनके हकायक हम नहीं जानते, जैसे कि हम हुक्म लगाते हैं वाजिबुल वजूद पर इल्म के साथ, कुदरत के साथ, और ऊपर ऐसी शिबा के जिसे हम देखें दूर से, हुक्म क्या लगाते हैं कि वो शागिल है हैयज़ मुअय्यन को, अगर होता हुक्म मुतकाजी माकूम अलैह के तसव्वुर बिकुन है हकीकत का न दुरुस्त होते हमारी जानिब से इन अहकाम की अमसाल, ठीक हो गया। जी أحدهما النسبة الإيجابية أو السلبية المتصورة بين الشيئين، وثانيهما إيقاع تلك النسبة الإيجابية أو انتزاعها، فعنا بالحكم حيث حكم بأنه لا بد في التصديق من تصور الحكم النسبة الإيجابية أو السلبية. عنا بالحكم النسبة الإيجابية مفعول به هي اسكا من تصور الحكم النسبة الإيجابية أو السلبية. النسبة الإيجابية أو السلبية. وحيث قال لامتناع الحكم ممن جهل
ईका अन निस्बत और इंतजा तंबीहन अला तगायुर मानन हुक्म व इल्ला फइन कान मुराद। चले वो बाद में पढ़ते हैं, तवज्जो है आपकी। तो दूसरा जो फायदा है जिस पर तंबी की है वो कौन सा है, आप गौर करें। ये जो कहा ना कि वल हुक्म लिम्तिनाइल हुक्म, तस्दीक के अंदर माकूम अलैह का तसव्वुर ज़रूरी है, महकूम भी का तसव्वुर ज़रूरी है, हुक्म का तसव्वुर ज़रूरी है। क्यों? लिम्तिनाइल हुक्म, जो इन उमूर सलासा से जायल होगा उसकी तरफ से हुक्म नहीं लग सकता। हुक्म का तसव्वुर ज़रूरी है, अगर हुक्म का तसव्वुर ना होगा तो हुक्म नहीं लग सकेगा। तो जो है हुक्म का तसव्वुर ज़रूरी है, अगर हुक्म का तसव्वुर नहीं होगा तो हुक्म नहीं लग सकेगा। अब इससे अंदाज़ा हो रहा है कि हुक्म दोनों जगह पर एक माना में नहीं है, ये अलग अलग माना में। नहीं समझे बात को? तो मुसन्निफ़ ने इसी बात पर तंबीह करने के लिए कि हुक्म जो है वो मनातिका क्या मकूल बिल इश्तराक है, मुश्तरक इस्तिलाही है। वजह है आपकी, जो हुक्म है वो मनातिका के यहाँ मकूल बिल इश्तराक है, इसके एक से जायद मानी है। हुक्म के माना वो मौजू महमूल के बीच पाई जाने वाली जो नस्बत ईजाबी और सलबी है ना, वो भी हुक्म है। तो जो है और फिर इदराक अन नस्बत वाकियातुन और लैसत बे वाकियातिन, इदराक अन नस्बत मुवाफिकतुन लिल वाकिए और गैर मुवाफिकतुन लिल वाकिए, पहले बात हो चुकी है इस पे, समझे बात को। इदराक अन नस्बत वाकियातुन और लैसत बे वाकियातिन, ए मुवाफिकतुन लिल वाकिए और गैर मुवाफिकतुन लहू। तो जो है तो बात यह है कि ये जो इदराक है ये भी हुक्म है, जो नस्बत है वो भी हुक्म है, ईजाबी सलबी मौजूर महमूल के बीच पाई जाने वाली वो भी हुक्म है। और इदराक अन नस्बत तिलक नस्बत मुआफिकतुल लिल वाके, इसका इदराक ये भी हुक्म है। इतनी बात समझे नहीं समझे? तो मुसन्निफ ने इस बात पे तंबीह की है। पहली बार जो बोला ना वल हुक्म, माकूम अलैह का तसव्वुर ज़रूरी है, माकूम बिह का तसव्वुर ज़रूरी है, हुक्म का तसव्वुर ज़रूरी है, यहाँ पर हुक्म से मुराद ये नस्बत ईजाबी और सलबी है। वजह है यानी माकूम अलैह का तसव्वुर ज़रूरी है, माकूम बिह का तसव्वुर ज़रूरी है, उनके बीच पाई जाने वाली नस्बत का तसव्वुर ज़रूरी है, ये मतलब हुआ। ठीक है, लिम्तिनाइल हुक्म, अब हुक्म से मुराद इदराक अन नस्बत वाकियतुन और लैसत बिवाकिए। वजह है लिम्तिनाइल हुक्म, यानी बात पर तवज्जो देना, अब मतलब क्या निकला, हासिल कलाम क्या निकला, माकूम अलैह का तसव्वुर ज़रूरी है, माकूम बिह का तसव्वुर ज़रूरी है, उनके बीच पाई जाने वाली नस्बत का तसव्वुर ज़रूरी है। क्यों? इसलिए कि जिस शख्स को ये तसव्वुरात हासिल न हों उसको ये इदराक हासिल नहीं हो सकता कि ये नस्बत नस्बत वाकिया के मुताबिक है या मुताबिक नहीं है। लिम्तिनाइल हुक्म, लिम्तिनाइल हुक्म अल हुक्म बवाना इदराक अन नस्बत वाकियतुन व लैस बिवाकियतिन, जिस शख्स को ये तसव्वुरात हासिल न हो, माकूम अलैह का तसव्वुर ना हो, माकूम बिह का तसव्वुर ना हो, उस उनके बीच पाई जाने वाली नस्बत इजाबिया और सलबिया सलबिया का तसव्वुर ना हो, तो वो ये बात जान ही नहीं सकता कि ये वाक़े के मुताबिक है या गैर मुताबिक है। मुताबिक तो तब जानेगा जब ये पहले ये जानेगा, तो समझे ना, मुताबकत मुताबकत की मारिफत तो फरा है नफ्स शय की मारिफत की, शय को पहचाना नहीं तो उसकी फरा को कैसे पहचानेगा। नहीं समझो बात, बात यही है। तो शारे कह रहे हैं कि पहली जगह पर जो हुक्म है ये है नस्बत ईजाबी सलबिया के मामले में, दूसरी जगह पर जो हुक्म है वो इदराक अन नस्बत वाकियतुन। इतनी बात आप समझे नहीं समझे? खुलासा फिर समझे, दूसरी तंबी क्या है, दूसरी तंबी जहन में रखे मुस्तफाद है इन अल्फाज से, वल हुक्म लिम्तिनाइल हुक्म। ये हुक्म का लफ्ज़ दो जगह बोला लेकिन दो जगह एक माना में नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता, वो शारे बयान कर रहे हैं, वहां बात करें। वो जो है आपकी नहीं जी, तो अब
कहा क्या कि माकुम अलैह का तसव्वुर ज़रूरी है, माकुम बेह का तसव्वुर ज़रूरी है, हुक्म का तसव्वुर ज़रूरी है। हुक्म का तसव्वुर ज़रूरी है क्योंकि हुक्म का तसव्वुर नहीं करेगा तो हुक्म मुमतने होगा। अभी दो जगह पर जो है ना वो हुक्म एक माना में नहीं हो सकता। हुक्म का तसव्वुर ज़रूरी है, अगर हुक्म का तसव्वुर नहीं होगा तो हुक्म नहीं होगा। ये कौन सी बात है, हुक्म का तसव्वुर नहीं होगा तो हुक्म नहीं होगा, हुक्म का तसव्वुर नहीं होगा तो हुक्म नहीं होगा। अगर दोनों जगह पर हुक्म के एक माना हो तो बात बनती नहीं है। इसलिए ये तंबीह कर दी कि हुक्म एक से ज़ायद मानी में मुस्तमल है। एक माना है नस्बत इजाबिया सलबिया, एक माना इदराक नस्बत वाक़त वाक़त इदराक नस्बत मुआफ़िकत लिलवाक़ और लैसत भी मुआफ़िकत लहू। समझे बात को, तो ये इस बात का जो इदराक है ये भी हुक्म है। आप समझ रहे बात को, तो तवज्जो रखें कि इस बात पे तंबीह की है। पहली बार जो हुक्म बोला तो इससे मुराद नस्बत इजाबिया सलबिया, दूसरी बार जो हुक्म बोला उससे मुराद इदराक नस्बत वाक़त लैसत वाक़त। अब कलाम क्या बनी, माकुम अलैह का तसव्वुर ज़रूरी है, माकुम बेह का तसव्वुर ज़रूरी है, उनके बीच पाई जाने वाली नस्बत इजाबिया या सलबिया उसका तसव्वुर ज़रूरी है। क्योंकि जिस शख्स को ये तसव्वुरात हासिल ना होंगे, जिस शख्स को ये तसव्वुरात हासिल ना होंगे, उस शख्स की तरफ से क्या वो इस बात का इदराक उसके लिए मुमतने है। तुझे इस बात का इदराक उसके लिए मुमतने है कि ये नस्बत वाकई के मुताबिक है या गैर मुताबिक है। माकुम अलैह का तसव्वुर ज़रूरी है, माकुम अलैह बेह का तसव्वुर ज़रूरी है, उनके बीच पाई जाने वाली नस्बत इजाबिया सलबिया का तसव्वुर ज़रूरी है। क्यों, क्योंकि जिस शख्स को ये चीज़ें हासिल नहीं हैं उस शख्स की तरफ से इस बात का इदराक मुमतने है कि ये नस्बत उस वाक़े के मुताबिक है ये गैर मुताबिक है। ये मतलब बना जी, जी, नहीं समझो जी, जी, ठीक हो गया आतिफ है, आ रही है, कह रहे हैं आ रही है। उन दो में से दूसरा फायदा ये है कि हुक्म मनातिका के बीच फी माँ बेन हम ए बेन मनातिका थे, ठीक है ना, मनातिका के बीच बोला जाता है दो मानों पर इश्तराक के साथ, उनमें से एक नस्बत इजाबिया सलबिया, ये कौन सी जो मुतसव्वर होती है दो चीज़ों के बीच, और उनमें की उनमें का दूसरा उस नस्बत इजाबिया का इका या इंतजा, ठीक, उस नस्बत इजाबिया का इका या इंतजा, ठीक है ना। आपको बताया था इका इंतजा मतलब इदरा को अन्न नस्बत वाक़े तो लैसत वाक़े, समझे बात को। तो इरादा किया मुसन्निफ ने हुक्म से, इरादा किया हुक्म से नस्बत इजाबिया या सलबिया का, इरादा के हुक्म से नस्बत की इका या इंतजा का, ठीक है ना, ये मफूल है। ये बीच में है ही सुहाकामा, ये मकाम की तयन कर रहे हैं। इरादा के हुक्म से नस्बत इजाबिया सलबिया का जहाँ हुक्म लगाया, यानी जहाँ मुसन्निफ ने हुक्म लगाया, मुसन्निफ ने क्या हुक्म लगाया, बई तौर के ज़रूरी है तस्दीक में हुक्म का तसव्वुर। जब ये कहा हुक्म का तसव्वुर ज़रूरी है तो उसमें वहाँ इरादा किया क्या नस्बत इजाबिया सलबिया का, ठीक है। और जब कहा मुमतर वास्ते मुमतने उन्हें हुक्म के उसकी तरफ से जो जाहिल हो, ठीक है ना, जब ये बोला तो उस वक़्त किस चीज़ का इरादा किया, ये इका नस्बत ये जाहिला का मफूल बही नहीं है, वो अनाज है उसका मफूल बही है। आतिफ दूर तो तू जाते नहीं है यार, नस्बत के इका या इंतजा का ये उसका है, अना का मफूल बही है। बात आप समझ रहे नहीं, ठीक है। तंबीह करते हुए हुक्म के माना के तगायुर पर, समझे बात को, तो हुक्म के माना इसलिए दोनों जगह हुक्म बोला है, वरना कह देते ना भाई वन नस्बत हुक्मिया थे, वन नस्बत बहन बहन इस तरह के अल्फाज बोल देते तो फिर क्या हो जाता, बात वाजी हो जाती। लेकिन इन्होंने दोनों जगह हुक्म बोल के इशारा कर दिया हुक्म एक से ज्यादा मानी में मुस्तमल है। अगर दो जगह हुक्म ना बोलते तो इस तरफ जहन जाता ही नहीं। तो है मजीद आप देखें शारे के कलाम में कहा ना, लाबुद्दा फित तस्दीक मिन तसव्वुर अल हुक्म मिन, लेकिन उधर देखें इन्होंने सिर्फ वल हुक्म कहा है, मातिन ने वल हुक्म कहा,
शारे ने बतसव्वुर अल हुक्म कहा। ये तसव्वुर अल हुक्म क्यों कहा, इशारा कर दे, ये जो अल हुक्म है ना, इसका अर्थ तसव्वुर पर नहीं है बल्कि तसव्वुर के मदहूल पर है, अल महकूम अलह पर है। ठीक है, मातूफ अलह की इबारत मासूफ हो जाएगी, अल महकूम अलह की इबारत हट जाएगी और तसव्वुर उसके साथ आके जुड़ेगा। लाबुद्दफी है मिन तसव्वुर अल हुक्म, तो ये अत्फ की निशानदेही भी कर दी। लाबुद्दफी मिन अल हुक्म नहीं कहा, कह रहे लाबुद्दफी मिन तसव्वुर अल हुक्म, वो जो है जी। فإن كان المراد بهم نسبة الإيجابية في الموضعين لم يكن لقوله لامتناع الحكم ممن جهل أحد هذه الأمور معنى أو إيقاع النسبة فيهما فيلزم استدعاء التصديق تصور الإيقاع وهو باطل لأن إذا أدركنا أن النسبة واقعة أو ليست بواقعة يحصل التصديق ولا يتوقف حصوله ज्यादा आगे चले गए तो जो रखे तंबीह कर दी कि पहली जगह हुक्म के और माना है, दूसरी जगह हुक्म के और माना है। पहली जगह हुक्म के माना नस्बत इजाबी और सलबिया के हैं, दूसरी जगह हुक्म के माना इधरा को नस्बत वाक्यतन और लैसत वाक्यतन के, तो वजह है जी। अगर आप कहें ऐसा नहीं है, दोनों जगह हुक्म के एक ही माना है जी। दोनों जगह हुक्म के एक ही माना है, तो हम आपसे पूछेंगे कौन से हैं हुक्म के जो एक माना आप कह रहे हैं वो कौन से हैं, आया नस्बत इजाबिया सलबिया या इदराक वरना नस्बत वाक़ियतन और लैसत वाक़ियतन। दोनों जगह अगर आप बनाए इजाबिया सलबिया तो दुरुस्त नहीं, दोनों जगह आप बनाए इदराक और नस्बत वाक़ियतन और लैसत वाक़ियतन ये भी दुरुस्त नहीं। वह जो है तफसील समझे। वाइल्ला फ़ाइन कान अल मुरादो बिन नस्बत बिहिन नस्ब फ़ाइन कान अल मुरादो बिहिन नस्बत अल इजाबियत फिल मौदिइन लम यकुन लिक़ौलिही लिम्तिनाअ अल हुक्म मिम्मन जहिला अहद हाज़िही अल उमूर मानन। तो जो है दोनों जगह पर आप नस्बत इजाबी सलवी बना लो, बात पर तवज्जो रखो। अब माना क्या बने, गुफ्तगू का मतलब क्या बनेगा, माकूम अलैह का तसव्वुर ज़रूरी है, माकूम बेही का तसव्वुर ज़रूरी है, उनके बीच पाई जाने वाली नस्बत इजाबिया सलबिया का तसव्वुर ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है, इसलिए कि जो जिसको ये तीन तसव्वुरात हासिल ना होंगे, जब ये तीन तसव्वुरात हासिल ना हों तो नस्बत इजाबिया सलबिया हासिल नहीं हो सकती। तो जो है लिम्तिनाइल हुक्म है, हुक्म के माने क्या नस्बत इजाबिया सलबिया, लिम्तिनाइल नस्बत इजाबिया थे विसलबिया थे, ठीक है ना, लिम्तिनाइल नस्बत इजाबिया थे अभी सलबिया थे। माकूम अलैह का तसव्वुर जरूरी है, माकूम बेही का तसव्वुर जरूरी है, उनके बीच पाई जाने वाली नस्बत इजाबिया सलबिया का तसव्वुर जरूरी है। क्यों जरूरी है, इसलिए लिम्तिनाइल हुक्म लिम्तिनाइल नस्बत इजाबिया थे अभी सलबिया थे। बात यह है कि अगर ये तसव्वुरात नहीं होंगे, नस्बत इजाबिया सलबिया का तसव्वुर नहीं होगा तो नस्बत इजाबिया सलबिया मुमतने होगी। ये तो बात ना बनी ना, क्यों, इसलिए कि आप कह रहे हैं नस्बत इजाबिया सलबिया मौकूफ है अपने ही तसव्वुर पर, मतलब तो ये बना ना, नस्बत इजाबिया सलबिया मौकूफ है अपने ही तसव्वुर पर, यह बात ज़रूर बतलान है। इसलिए कर लम यकुन लिक़ौलिही मानन, इसके कोई माना नहीं है, मतलब इसकी कोई वजह नहीं है। माना तो बनेंगे ना लफ्जी तौर पर, कोई ना कोई माना तो निकलेंगे, मगर इसकी कोई वजह नहीं बनेगी। भाई जिसको तसव्वुर नस्बत इजाबी सलबी का तसव्वुर हासिल नहीं है तो नस्बत इजाबी सलबिया हासिल नहीं है, यानी नस्बत इजाबिया सलबिया मौकूफ हुई अपने ही तसव्वुर पर, ये बात जरूर बतलाना है। अब मेरी बात समझ नहीं, ठीक हो गया। वरना अगर मुराद हो इस नस्बत इजाबिया सलबिया दोनों जगह ना होंगे मुसन्निफ़ के कौल लिम्तिनाइल हुक्म मिम्मन जहिला अहद हाज़िल उमूर के कोई माना,
इसकी कोई माना नहीं बनेगी, यानी कोई वजह नहीं बनेगी। तो जो है आगे पढ़े, لأن إذا أدركنا أن النسبة واقعية أو ليست بواقعية يحصل التصديق ولا يتوقف حصوله على تصور ذلك الإدراك. بس توجہ ہے آپ کی. اگر آپ کہیں بھئی دونوں جگہ حکم کے ایک ہی معنی ہے، تو ہم نے آپ سے پوچھا کہ دونوں جگہ نسبت ایجابیہ سلبیہ ہے یا دونوں جگہ پر ادراک ہونا نسبت واقعیت ہونا لیست بواقعیت ہے. اگر دونوں جگہ پر نسبت ایجابیہ سلبیہ، وہ بات ظاہر البطلان ہے، وہ ہم آپ کو بتا چکے. دونوں جگہ پر ادراک ہونا نسبت واقعیت ہونا لیست بواقعیت ہے، بات پہ توجہ دینا آپ. دونوں جگہ پر ادراک ہونا نسبت واقعیت ہونا لیست بواقعیت ہے مراد. ٹھیک ہے. اب عبارت کیسے بنے گی کہ لابد فیہ من تصور المحکوم علیہ و تصور المحکوم بہی و تصور ادراک ان نسبت واقعیت و لیست واقعیت. حکم کے معنی ہو گیا ادراک و ان نسبت واقعیت و لیست واقعیت، تصور اس کے اوپر داخل ہے. ٹھیک ہے. و تصور ذلک الادراک. ٹھیک ہے. لمتناء ذلك الادراک ممن جہل احد هذه الامور. مطلب یہ ہوگا کہ جو ان امور میں سے کسی سے جاہل ہے، اس کو یہ ادراک حاصل نہیں ہو سکتا. بات پہ توجہ دینا. اس کو ادراک کو ان نسبت واقعت او لیست بواقعت حاصل نہیں ہو سکتا اگر ان چیزوں کو اس کو تصور نہ ہو. وجہ ہے محکوم علیہ کے تصور نہ ہو، ٹھیک ہو گیا. محکوم بھی کے تصور نہ ہو، ٹھیک ہو گیا. پھر کہا اس ادراک کا بھی تصور ہوگا تو اس کو ادراک حاصل ہوگا. نہیں سمجھے بھائی؟ اس کو یہ نسبت اس نسبت کے موافق ہے یا غیر موافق ہے؟ اس کا ادراک، اس کی معرفت، اس کا علم کہ یہ نسبت اس نسبت کے موافق ہے یا غیر موافق ہے. جی اس کا ادراک موقوف ہے. یہ جو ادراک خود ہے نا، اس کا بھی تصور کرے. نہیں سمجھے؟ اس کا جو ادراک حاصل ہوگا، یہ ادراک موقوف ہوگا اسی ادراک کے تصور پر. سمجھے بات کو؟ بات ہے ہی ذہن میں. تو یہ بات بھی ظاہر البطلان ہے. نہیں سمجھے بات کو؟ شارح نے تھوڑا اور انداز میں بیان کیا ہے. شارح نے یہ کہا کہ یہ ادراک ہے، یہ ادراک تصدیق. یہ نسبت اس نسبت کے موافق ہے یا غیر موافق ہے؟ اس کا ادراک ہے تصدیق. ٹھیک ہو گیا. آپ کہہ رہے ہیں تصدیق موقوف ہے اس ادراک کے تصور پر. تصدیق موقوف ہے اس ایک خود ادراک، ایک پھر ادراک کے بعد اس کا تصور. آپ کہہ رہے ہو یہ تصدیق موقوف ہے اس ادراک کے بھی تصور پر. یہ بات ظاہر البطلان ہے، کیونکہ ہمیں جب یہ پتہ چلتا ہے نا بھائی زید کھڑا ہے واقعے میں، جب پتہ چلتا ہے نا، یہی تصدیق ہے. اب آپ کہیں کہ پتہ چلنے کے بعد پھر اس کا ہمیں تصور ہو کہ ہمیں پتہ چل گیا ہے، جی تو تصدیق ہوگی. ایسی کوئی بات نہیں ہے. تصدیق اس کے پھر تصور، اس ادراک کے تصور کی متقاضی نہیں ہے. سمجھے بات کو؟ شاعر نے اس انداز میں بیان کیا ہے. کیوں بیان کیا وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. بات وہی ہے جو میں نے آپ کو بتائی. تو جو ہے پھر سمجھے دھیان سے. دونوں جگہ پر آپ ادراک ورنہ نسبت واقعیت ورنہ لیست بواقعیت کا ارادہ کر لیں. دونوں جگہ توجہ ہے. غور کریں، محکوم علیہ کا تصور ضروری، محکوم بہی کا تصور ضروری، ادراک ورنہ نسبت واقعیت ورنہ لیست بواقعیت کا تصور ضروری، اس ادراک کا تصور ضروری. کیوں؟ لامتناع الحکم لامتناع ذلک الادراک، یعنی اس ادراک کے لیے یہ نسبت اس نسبت کے موافق ہے یا غیر موافق ہے، مطابق ہے یا غیر مطابق ہے. اس کے ادراک کے لیے اس ادراک کا تصور ضروری. اس ادراک کے لیے اس ادراک کا تصور ضروری. بات ضرور بتلانا ہے، اس ادراک کے لیے اس ادراک کا تصور کیوں ضروری ہوگا؟ بات سمجھے نہیں؟ ٹھیک ہے. لہذا دونوں جگہ پر یہ معنی نہیں ہو سکتے. بات سمجھے نا؟ شارح کا اسلوب تھوڑا مختلف ہے.
شاعر نے کیا کہا کہ اب معنی یہ بنیں گے لمتناء التصدیق ممن جاہل احد ہذہ الامور، لمتناء الحکم کی جگہ وہ تصدیق لے آیا، کیونکہ اس یہ نسبت اس کے موافق ہے، مطابق ہے یا غیر مطابق ہے، یہ نسبت اس نسبت کے مطابق ہے یا غیر مطابق ہے، اس مطابقت کا ادراک یہ ہے تصدیق، ٹھیک ہے؟ تو آپ کہہ رہے ہیں یہ جو تصدیق ہے یہ موقوف ہے اس ادراک کے بھی تصور پر، اس ادراک کا تصور ہے تصدیق کا تصور، ذہن میں رکھنا، آپ کہہ رہے ہیں تصدیق موقوف ہے اس ادراک کے بھی تصور پر، یہ بات باطل ہے، اس لیے کہ ہمیں جیسے ہی معلوم ہوتا ہے کہ بھئی یہ نسبت واقعی کے مطابق ہے یہ غیر مطابق ہے، تو اس کے ساتھ ہی ہمیں تصدیق حاصل ہو جاتی، وہی تصدیق ہوتی ہے، وہ ادراک کی تصدیق ہے، ہمیں اس چیز کی مطلب یہ آگے پھر اس کے مزید تصور پر موقف ہو ایسی کوئی بات ہی نہیں ہے، نہیں سمجھو بات کو، ٹھیک ہے؟ تو لہٰذا شاعر نے یہ الفاظ تھوڑے تبدیل کی، بات وہی جو میں نے پہلے کی ہے، سمجھے بات کو، مانا کرے یا اکاؤ نسبت دونوں جگہ پر تو لازم آئے گا تصدیق کا تقاضا کرنا ایکا کے تصور کا، اور وہ باطل ہے، ایکا وہی ہے ادراک ہونا نسبت واقعی ہے، لیست بھی واقعی ہے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ جب ہم ادراک کرتے ہیں اس بات کا کہ نسبت واقعی کے مطابق ہے یا مطابق نہیں، حاصل ہو جاتی ہے تصدیق، اور نہیں موقوف ہوتا اس کا حصول ہے اس ادراک کے تصور پر، بات سمجھے نہیں، بات آئی ذہن میں؟ میں نے آپ کو کہا تھوڑا اسلوب بدلا، میں کہہ رہا تھا بھائی یہ ادراک موقوف ہے اس ادراک کے تصور پر، یہ بہت یہ زیادہ آسان تھا، انہوں نے اس ادراک کو تصدیق بول دیا، کیوں؟ اس پہ تنبیہ کرنے کے لیے یہ ادراک کی تصدیق ہے، یہ حکم جو لمتناء الحکم ہے، حکم اس مراد تصدیق ہے، سمجھے بات کو، اس لیے یہ الفاظ تبدیل کیے، باقی بات وہی ہے، ٹھیک ہو گیا؟